एक बात बता, ये जो साइकिल है तू उस पे पैदल क्यों आ रहा है? आज असल में मेरा ड्राइवर नहीं आया। तूने साइकिल पे ड्राइवर रखा है? हाँ, पठान आदमी है, डबल सीट पर मजा आते है। भाई मेरे को डॉक्टर ने बोला मेरे को कैंसर है और मेरे पास 2 ही महीने हैं। अबे साले तो हंस क्यों रहा है? यार मैंने उसको मार दिया ना, अब जज ने मेरे को 20 साल की सजा दी है। फिर किसी के चेहरे का रंग खिल गया, बिछड़ा हुआ आज कोई उसको मिल। यार सलमान, यार आजकल तब टिकटॉक पर गोलियां मारते हैं, तू क्यों नहीं मारता? मेरा मजहब मुझे इजाज़त नहीं देता कि मैं किसी को गोली मारूं या खुदकुशी करूं। शाइनिंग इन द शेव कसम लगा आलू पालक गोभी नाले टींडे, हाउ टींडे, पिंडियां करेले मटर गोभी नाले टींडे, हाउ टींडे, वैसे तो मन मेरा आलू। चल बड़े, तुझसे कुछ सवाल जवाब करता हूँ। पाँच जवाब देना। हाँ पक्का? पक्का। मर दे? मर दूं। कच्चा है पक्का है? पक्का हूँ। लड़का है लड़की है? लड़का हूँ। शेर है शेरनी है? शेर हूँ। हिजड़ा है हिजड़ी है? हिजड़ा हूँ। अबे मर्द का बच्चा है तो सीने पे गोली मार, पीछे पे क्यों वार करता है? अबे साले साइकिल पंचर हो गए, कोई देखा तो नहीं? मैं रोवा मैनू रोन नहीं दिंदी। तू काम ते जावे तेन जान नहीं दिंदी। उठ मामा काम ते, वड्डा आशक। अगला कौन है? ए बाबू भैया, ए बाबू भैया, धरती मेरी माँ है। प्रणाम माता जी। तेरी कसम यार, बहुत मन करता है बात करने का, लेकिन किस हक से कॉल करूं? अब तो तू अपना नहीं रहा ना। भाइयों, लड़कियों की नेल पॉलिश में भी 100 कलर रहते हैं और लड़कों की चड्डी में बस 4। हद है यार, अगले संडे तक हमें 150 कलर चाहिए, नहीं तो समझा लेना रूपा पाव को हम चड्डी नहीं पहनेंगे। हाँ, उसके कंपनी की। मांगा जो मेरा है जाता का तेरा है, मैंने कौन सी तुझसे जन्नत मांग ली। कैसा खुदा है तू, बस नाम का है तू, रब्ता जो तेरी इतनी सी भी। अपनी धड़कन को मेरे दिल से जोड़ने वाले, जा तुझे माफ किया। जब से तुझे देखा दिल को कोई आराम नहीं, मेरे होठों पे एक तेरे सिवा। वो चली देखो प्यार की गली, उसे रोके ना कोई। वो चली ना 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 मेरी जान। ये बहनें भी कितनी प्यारी होती हैं ना। बड़ी बहन हुई तो माँ बाप से बचाएगी और छोटी हुई तो माँ बाप से पिटवाएगी। तरह तरह की डिश बनाएगी और टेस्ट भाई से करवाएगी। अच्छा लगा तो खुद खाएगी